हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। आज आपके साथ हाजिर हूँ एक नई वीडियो के साथ, जिसमें मैं बना रही हूँ डिफरेंट टाइप्स ऑफ पोटैटो स्नैक्स। आम तौर पे बच्चों को आलू से बनी हुई चीज़ें बहुत पसंद आती हैं, इसलिए आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ एक मज़ेदार रेसिपी के साथ। आपने वीडियो को पूरा देखना है, वीडियो को स्किप नहीं करना, ताकि आपकी वीडियो समझ आए। इसके लिए मैंने सबसे पहले आधा किलो आलू लिए हैं। इन आलूओं को मैंने उबाल के इनका छिलका उतार लिया है। फिर इसको मैंने अच्छी तरीके से मैश करा है। ये आप देख सकते हैं कि मैं मैश कर रही हूँ। आपके लिए जो इजी हो, जिस एपरेटस से आप उससे इसको मैश कर सकते हैं, लेकिन आलू अच्छी तरीके से मैश होने चाहिए। आलू जितनी अच्छी तरीके से मिक्स होंगे, इतने ही जो है वो अच्छा हमारा बैटर तैयार होगा। ये आप देख सकते हैं आलू मैश हो गए थे। इसके बाद मैंने 1 टेबल स्पून नमक, 1 टेबल स्पून कुटी हुई लाल मिर्चें, अगर आप स्पाइसी चाहते हैं तो ज़्यादा भी ले सकते हैं, 1 टेबल स्पून काली मिर्चों का पाउडर, 1 टेबल स्पून साबुत धनिया, लेकिन पहले मैंने इसको हल्का सा कूट लिया था। फिर इन सब मसाले जात को आलू में अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। मैंने हाथ की मदद से मिक्स किया है, आपको जैसे इजी लगे आप ऐसे कर सकते हैं, लेकिन मेरा अपना ओपिनियन यही है कि हाथ की मदद से ज़्यादा अच्छी तरीके से मिक्स होंगे। ये आप देख सकते हैं कि हमारा बैटर जो है वो तैयार हो गया है। इसको हम 5-10 मिनट के लिए रख देंगे। इतने में हम ब्रेड के स्लाइसेस के जो कॉर्नर्स होते हैं उनको काट लेंगे। ब्रेड जो है वो बिल्कुल फ्रेश होनी चाहिए और उसके स्लाइसेस भी वो सही से कटे हुए होने चाहिए, उतनी ही अच्छी जो है वो शेप बनेगी। ये आप देख सकते हैं कि मैं किस तरीके से जो है वो ब्रेड के कॉर्नर्स को अलग कर रही हूँ, और ये वेस्ट नहीं होते, इससे आप ब्रेड क्रम्ब तैयार कर सकते हैं। अब ये बैटर लेंगे हम। बैटर लेने के बाद हम इसको ब्रेड के ऊपर अप्लाई करेंगे। अगर आप हाथ से चाहते हैं तो हाथ से कर लें, मैंने तो जो है वो बटर स्लाइस से किया है, तो इससे ज़्यादा इजी है। इसको स्प्रेड करने के बाद ये आप देख सकते हैं ये मैंने सब पे लगा लिया है। इसके बाद मैं इसको दूसरी डबल रोटी से जो है वो कवर कर रही हूँ। जब सब अच्छी तरीके से इसको कवर कर लें तो इसको 2 पीसेस में डिवाइड करेंगे। सेंटर में से इसको काट लेंगे। या आप देख सकते हैं कि मैंने किस तरीके से इसकी कटिंग करी है। यहाँ ये हमारे जो स्लाइसेस सारे तैयार हो चुके हैं। अब हम मैदे की प्यूरी तैयार करेंगे। इसके लिए मैंने 2 से 3 टेबल स्पून मैदा लिया है और इसमें हस्बे ज़रूरत पानी शामिल करके इसको अच्छी तरीके से तैयार कर लेंगे। इसको आपने ऐसा बनाना है कि इसमें ज़रा भी लम्स ना रहे, ना ज़्यादा थिक हो ना ज़्यादा थिन हो। इसके बाद हम इन स्लाइसेस को इस मैदे में डिप करेंगे। अच्छी तरीके से डिप होना चाहिए, इतने ही अच्छी तरीके से इस पर ब्रेड क्रम्ब जो है वो एडजस्ट होंगे। ये आप देख सकते हैं डिप करने के बाद इस पर हम ब्रेड क्रम्ब्स कवर करेंगे। वो जो ब्रेड के स्लाइसेस थे उससे आप ब्रेड क्रम्ब्स बना सकते हैं, वो वेस्ट नहीं होते। ये आप देख सकते हैं अच्छी तरीके से मैंने कवर कर लिया है। कवर करने के बाद हम इसको फ्राई करेंगे। फ्राई आपने इसको बिल्कुल नॉर्मल फ्लेम पे करना है, ना ज़्यादा फ्लेम हो ना ज़्यादा लाइट हो। जब इसका कलर चेंज होने लग जाए, आपको लगे कि ये फ्राई होने लग रहे हैं, तो इसको आप पलट के चेक कर सकते हैं। या आप देख सकते हैं कि फ्राई होना ये शुरू हो गए हैं, कलर चेंज हो गया है, कम्प्लीटली फ्राई हो चुके थे। फिर स्ट्रेनर की मदद से इसको निकाल लेंगे ताकि ऑयल ज़्यादा ना रहे। ये रेसिपी हमारी बनके तैयार हो चुकी है। बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है, आप ज़रूर ट्राई करिएगा और वीडियो को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। शुक्रिया।